वाला दिन सुबह सुबह उठे और देखा तो स्नो ही स्नो, बहुत तेज़ स्नो पड़ रही है। पता नहीं कैमरे में आ रही है या नहीं, बट ये देखें सारी स्नो स्नो ही पड़ी है। ये पूरा रास्ता साफ था ये वाला। आज तो लग रहा है काफ़ी बढ़ेगी स्नो, पूरा वाइट हुआ पड़ा है अब फिर से, बट अच्छा लग रहा है। स्नो ही स्नो है, बहुत ज़्यादा। स्कूल की तो छुट्टी होगी आज। हाँ, स्कूल की तो आज छुट्टी हो गई। काश हमारा काम भी कर देते बंद यार। ऐसे स्टॉर्म में तो कर देना चाहिए वैसे। स्टॉर्म में तो कर देना चाहिए। भाई भयंकर तूफान आया हुआ है, बहुत तेज। कैमरे में इतने अच्छे से दिख नहीं रहा, बट इतना ज़्यादा तेज तूफान आया हुआ है ना। हो बुरी हालत हो गई। घर देखते हैं कैसे पहुंचना है। विजिबिलिटी तो इतनी लो है ना। ओहो, चलो देखते हैं क्या। चलो भी देखते हैं, जो रात को तूफान आया था उसका क्या हाल हुआ है। ओहो, स्नो तो बहुत पड़ी हुई है, अभी भी पड़ ही रही है। ओ, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, उठानी पड़ेगी बर्फ। ड्राइवे भी बहुत बड़ा पड़ा है स्नो से, बहुत ज़्यादा बढ़ गई है भाई, बहुत ज़्यादा बर्फ़ है भाई। अभी भी पड़ी जा रही है, पता नहीं कैमरे में आ रही है नहीं आ रही है अच्छे से, बट पड़ी जा रही है। शाम को करते हैं ड्राइवे भी साफ, अभी फ़िलहाल तो जाने दो, पढ़ने दो, और जितनी पढ़ सकती है। फिर दिखाते हैं आपको शाम को ड्राइवे भी अपना। भाई बस अब जा रहे हैं दोस्त के घर। एक दो जनों के फ़ोन आ गए थे कि भाई गाड़ी अटक गई है, तो एक को तो छोड़ दिया काम पर, अभी दूसरे के घर जा रहे हैं, उसकी भी गाड़ी अटकी पड़ी है। ड्राइवे साफ़ करने मशीन रख ली हुई है पीछे, तो बस वही लेके जाएंगे और सफाई करेंगे। ड्राइवे साफ़ करते हैं, चलो जाकर उसका भी। आज लग रहा है यही होगा, कोई नहीं है काम पर आया, खाली पड़ा है पूरा काम भी। मेरे ख्याल से थोड़े से वर्कर ही हैं, ज़्यादातर लोगों ने सिक कॉल ही करी होगी आज, कि आ नहीं पाए होंगे। चलो चले, उसकी भी हेल्प करे, वो भी वेट कर रहा होगा। फाइनली जी घर पहुंचे। स्नो तो कर रहे साफ सबकी। दोस्तों एक दो 200 और अटक गए थे, उनकी भी कॉल आई तो फिर जाना पड़ा, बट बुरा हाल हुआ पड़ा है, बहुत ही बुरा हाल, इतना बुरा हाल। ये सेंटर में पूरी एक गली थी, बिल्कुल साफ थी। अब देखें सुबह उठे हैं तो पता ही नहीं है कि इधर रास्ता था पहले, तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी स्नो पड़ गई है, बहुत ज़्यादा। बहुत बुरा हाल हुआ पड़ा है, सारे ही स्नो साफ करने लगे हैं। सड़कों का तो कुछ ज़्यादा ही बुरा हाल हुआ पड़ा है, तो आप देख सकते हो हाइट कितनी हुई पड़ी है बर्फ़ साफ कर करके, तो इतनी ऊंची हुई पड़ी है। यानी कैमरे में
अंदाज़ा पता चल रहा है या नहीं, बट बहुत बर्फ़ पड़ गई है, बहुत ज़्यादा। चलो भाई चले, ये आ गई। तू अंदर जा, अंदर बीमार ना हो जाइयो, आगे बीमार है। बाहर बहुत बुरा हाल है, बहुत ज़्यादा बुरा हाल। अभी हमें इधर पता नहीं चल रहा, अभी मैं बाहर से आया हूँ, लोग अटके पड़े हैं, अटके। सही में यार बहुत ज़्यादा बर्फ है। पीछे बैकयार्ड देखा, हाँ। हवा भर चुका है। वो सच, मैंने वो फर्नेस भी देखना था। ये ठीक हो गई उधर कितनी ये सारी। कुछ नहीं है, पीछे देखना जाके। हाँ चलो भाई जंग पे चलो। फ्रंट हो गया है अपना। ओह शिट, ये अंदर आएगी, दरवाजा ही नहीं खुलना। देखते हैं। खुल गया खुल गया खुल गया। जाना तो पड़ेगा ही। ये तो घुटने से भी ऊपर है, हाँ, ये तो वेस्ट तक पहुंच रही है। वेस्ट तक है। ये तो जैसे वैसे पड़ गई जैसे नोवा स्कोशिया में वीडियो देखते हैं ना, नोवा स्कोशिया की। और यूएसए वाली की उधर की। हाँ यूएस में थी सच। मैंने आज तक नहीं देखी इतनी ज्यादा बर्फ तो। सही में बहुत ज्यादा। अभी कल तक पड़नी है। कल भी, कल नाइट तक है। ऊपर देखो, इधर देख, इधर। वही। ओ ये क्या बड़ा बड़ा है, ये तो गिरानी पड़ेगी इसमें। नहीं ये तो लैडर लूडर चाहिए थोड़ी। शिट। वो मैंने उधर तक जाना है क्योंकि वो स्नो वाला है ना, जो है अलग बना हुआ। ये तो भला हो अपने नेबर्स का कि इन्होंने हमारा ड्राइव वे तो सारा साफ कर दिया था, फुटपाथ ड्राइव वे सब साफ कर दिया है ना। मैंने कहा भला हो अपने नेबर्स का जो इन्होंने ड्राइव वे वगैरह तो साफ कर दिया हमारा। सुबह हम उठे और हमें साफ सुथरा ड्राइव वे मिला। इसी बहाने हम दूसरों का ड्राइव वे साफ कर कर आए हैं लोगों के। सबकी गाड़ियां फंसी पड़ी है। ओ वहाँ देखो, वो हटा के बात। ये तो कल तक तो और ज़्यादा हो जाएगी। बट ये है कि चलो ठंड उतनी ज़्यादा नहीं है, बट है फिर भी क्योंकि हवा चल रही है। कल तो स्टॉर्म था ना। ऊपर से संडे है आज, कोई साफ करने भी नहीं आएगा, सिर्फ हाईवे ही क्लीन करेंगे मेरे ख्याल से आज। भैया बे हमें यहाँ पर किसी लोकल ने बताया कि जहाँ से फर्नेस की स्टीम निकलती है वो साफ करना होता है एरिया, नहीं तो अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड हो जाती है। स्टीम अच्छी है। इन्होंने ऐसे लगाया हुआ है। इसीलिए है, इसीलिए है। सही है यार। वो मेरे ख्याल से उसका है, ड्रायर का है। यार ये बड़ी सही लगाई है इन्होंने। ये होती है। ये वाटर का है। वाटर मीटर। चलो आ गया, हो गया। ये थोड़ा साफ कर देता हूँ। बहुत ज्यादा बर्फ है। मैंने अपनी लाइफ में पहली बार इतनी बर्फ देखी है, इतनी ज्यादा। मैंने भी नहीं देखी, एक बार देखी है मैंने। है? बट जब अपार्टमेंट में रहते थे ना तो इतना फील नहीं होता था। हाँ। घर पर आकर ज़्यादा पता चला। अपार्टमेंट में भी कभी इतनी ज्यादा नहीं पड़ी। छत से स्नो उतारी जा रही है।
सांता क्लॉज बन गए, मुझसे वाइट हो गई। इससे पहले बीमार हुए और अंदर चलते हैं। ये देखो, बीमार ना पड़ना। आ जाओ। हे भगवान। चलो चलो आ जाओ, अंदर रहने दो, छोड़ो। हाल हो गया। ओहो भाई क्या बुरा हाल हो गया। हाँ बस चलिए अंदर, बहुत हो गया। बर्फ हो गई है, मुंह पर जम गई है, और मज़ा आ गया आज। वन टाइम एक्सपीरियंस है इतनी बर्फ का। कभी कभी बर्फ बहुत ज़्यादा, भाई बहुत ज़्यादा। छत से पता चल जाएगा आपको, छत पर टिकती नहीं है इतनी बर्फ, पर फिर भी कितनी ज़्यादा ढेर लगी हुई है, ढेरी लगी हुई है ऊपर। हो थक गए यार। फिलहाल चले अंदर, चेंज करे, थोड़ा सा रिलैक्स हो। बॉडी ठंडी हुई पड़ी है एकदम से, बीमार ना हो जाए। ओ देखते हैं अभी और पड़नी है बर्फ, शाम का क्या हाल होता है। मिलते हैं थोड़ी देर में। बहुत ज़्यादा बर्फ है। ये साइडों पर देखो, डेरियाँ देखो कितनी लगी हुई हैं। अभी भाई इशारा मार कर क्या करा रहा है मजे। क्योंकि बर्फ ही इतनी ज्यादा ही। ये देखो भाई, डेरियां बर्फ की लगाई हुई हैं इकट्ठी करके। बहुत बुरा हाल है सड़कों का भाई। अभी तो फिर भी ठीक हो गया, थोड़ी थोड़ी साफ करके गाड़ियां चल के नीचे बैठ गई है। तो बहुत बुरा हाल है। चलो मैडम जी को तो काम पर छोड़ा हूँ, मेरी छुट्टियां हैं, मैं करता अभी जाकर आराम, कुछ नहीं करना। That same evening. आपसे भी, आपसे डबल है। मुझे लगा था दोपहर तक कर देंगे, बट करा बर्फ ही बर्फ है। अभी अगला दिन है ये। मुझे लगा था सुबह कर देंगे, बट की नहीं उन्होंने। आधी करी, आधी नहीं करी। बुरी हालत। ये तो लोगों की गाड़ियां चल चल के ना नीचे बैठ गई है बर्फ, तो स्मूथ हो गई। यार यहाँ तक करी हुई है, जो लोगों ने कर दी है। ये था नहीं नहीं करके गए होंगे, इतनी क्लीन नहीं कर सकता कोई। या इनके पास मशीन होगी। नहीं ये यहाँ तक करके गए हैं। करके गए हैं। हमारी गली देखते हैं अब। एंट्री में ढेर लगा हुआ है। ढेर है। ये तो लोगों ने कर दी सड़क थोड़ी थोड़ी। बुरी हालत है यार, डेरियां देख कैसे लगी हुई है। हाँ। जितना सोचा था कि बर्फ हट गई है, उतनी बढ़ गई, उससे ज्यादा ही बढ़ गई। इधर से क्या था, इधर ठीक था, इधर बुरा हाल है एंट्री में और अपने घर के सामने। मैं सोच रहा हूँ ये भी हटानी पड़ेगी।